بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. محترم حضرات، پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی حمد و ثنا، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر قسم کی بڑائی و بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادتوں کی تنہا اور اکیلی مستحق ذات ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں میری اور آپ کی زندگی کا گزرنا میرا اور آپ کا سب سے بڑا کمال ہے، سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، کہ جن کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو وہ شریعت عطا فرمائی، جو شریعت میرے اور آپ کے سامنے مشکلات کے بعد خوشی کی مناسبتیں بھی لاتی ہے، تاکہ ہماری اپنی مشکلات کا احساس کم ہوتا جائے، اور خوشیوں کے بعد آزمائش میں بھی ہماری رہنمائی کرتی ہے، تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کی بندگی کے دائرے سے نکل نہ پائیں. حاضرین گرامی، لاک ڈاؤن کی یہ مدت تقریباً دو مہینے یا اس سے زیادہ کا عرصہ گزار چکی. اسی صورتحال میں ہم اور آپ نے ماہ مبارک رمضان المبارک کی بابرکت ساعتیں گزاری، اور ان ساعتوں کو گزارتے گزارتے آج ہم اس مہینے کے بالکل آخری مرحلے پر آ کر رکے ہوئے ہیں. ایک دن یا دو دن کا صرف وقت باقی رہ گیا ہے جب یہ مہینہ ہم اور آپ سے رخصت ہو جائے گا. دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی اس مہینے کا اور زندگی کا حسن خاتمہ مجھ کو اور آپ سب کو نصیب فرمائے، اور یہ مہینہ جب ہم سے رخصت ہو کر جائے تو یہ ہمارے حق میں گواہ بن کر جائے، ہمارے حق میں سفارش کرنے والا یا ہمارے حق میں دلیل بننے والا بن کر جائے. اللہ تبارک و تعالی ہماری اور آپ کی چھوٹی بڑی ہر عبادت کو قبول فرمائے، آمین. اب ایک یا دو دن کے بعد ہمارے اور آپ کے سامنے عید الفطر کی مناسبت ہے. عید الفطر مسلمانوں کے لیے اس عظیم عبادت کے موسم کے بعد خوشی کی مناسبت ہے. اللہ تبارک و تعالی کی بندگی کی جو توفیق جتنی بھی ملی ہے اس پر خوشی کے اظہار کا موقع ہے، تو دوسری طرف اسلامی شعائر میں سے ایک عظیم شعیرہ ہے، یعنی دین اسلام کی جو علامتیں ہیں ان علامتوں میں سے ایک عظیم علامت ہے کہ ہم سال میں ایک مرتبہ عید الفطر کے نام سے اور دوسری مرتبہ عید الاضحیٰ کے نام سے سالانہ مناسبت کے طور پر اکٹھا ہوتے ہیں اور اپنے شعائر کا اظہار کرتے ہیں. عید الفطر میں نماز کے ذریعے اور عید الاضحیٰ میں نماز اور قربانی کے ذریعے ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کے ان شعائر کا اظہار کرتے ہیں. اس مناسبت سے
मैं आप हजरात और ख्वातीन के सामने कुछ बुनियादी बातों की याद दहानी करवाना चाहता हूं। बिलखुसूस लॉकडाउन की सूरत हाल में कई ऐसे सवालात हैं जो लोगों की तरफ से बार बार पूछे जा रहे हैं, तो मुनासिब यही मालूम हुआ कि उन्हीं अहकाम और मसाइल को लॉकडाउन के पस मंजर में हम आपके सामने रख दें, ताकि हमारी और आपकी ये इबादत, हमारी और आपकी ये ईद, हमारी और आपकी ये मुनासिबत, ये खुशी भी हो, ये इबादत भी हो, ये अल्लाह ताला के शायर का सही ढंग से इजहार भी हो और अल्लाह ताला के बंदगी के तकाजों को पूरा करने में हम एक मरतबा फिर से कामयाबी से हमकिनार होने की कोशिश कर सकें। हाजीने गिरामी, इस सिलसिले में सबसे पहली बात जो मुझे आप हजरात और ख्वातीन के सामने रखनी है वो ये कि इस वक्त लॉकडाउन की सूरत हाल है, कारोबार ठप है और इस वक्त तो सूरत हाल यह कि लाखों की तादाद में मजदूर अपने घरों तक पहुंचने के लिए जिद्दोजहद में लगे हुए हैं, कोशिश कर रहे हैं, बड़ी तकलीफों बड़ी मशक्कतों से गुजर रहे हैं और न सिर्फ ये बल्कि अपने अपने घरों में बैठे हुए लोगों में से भी एक अच्छी खासी तादाद ऐसी है कि जिन लोगों के पास खाने पीने के लिए बहुत कुछ असबाब मयसर नहीं है, नया कपड़ा पहनने या अच्छा कपड़ा पहनने की तो उनके पास कोई सोच ही नहीं है, इसलिए कि बहुत ज्यादा उनके पास इम्कानात नहीं है। इस सिलसिले में जैसे हमने इससे पहले भी आपके सामने बात रखी, एक पहलू तो यह है कि हम और आपको अपनी इस्तेआत भर अपने इन भाइयों के, अपने समाज के अफराद के लोगों का गम बांटने, उनकी मुश्किल में उनके साथ खड़े होने की फिक्र करनी चाहिए, हम और आपको आपस में मिलजुल कर इस मुश्किल वक्त से निकलने की कोशिश करनी चाहिए, एक बात ये। लेकिन ईद की मुनासिबत से जो बात आपके सामने रखनी है वो ये कि बहुत सारे लोगों के सामने की तरफ से ये बात आ रही है कि अब की बार ईद सादगी से मनाई जाए, कपड़ा अच्छा मयसर हो तब भी अच्छा कपड़ा न पहना जाए, कोई अच्छा पकवान ना खाया जाए, न बहुत ज्यादा एहतमाम किया जाए। याद रखिए इस्लामी शरीयत की ये तालीमात हैं कि अल्लाह ताला के जो शाइर होते हैं उन शाइर का अदा करना एक मुस्तकिल मसला है और जिंदगी में आते जाते जो मसाइल हैं, मुश्किलात हैं, मसाइब हैं, परेशानियां हैं, उनका झेलना यह भी जिंदगी का मामला। इस्लाम ने हम और आपको जो अदब सिखाया है वो ये नहीं कि किसी तकलीफ के गम में इतने डूब जाओ कि तुम अपनी जिंदगी जीना भूल जाओ या इस्लामी शायर के तकाजों को पूरा करना भूल जाओ, और वहीं इस्लाम ने यह भी हमें सिखाया है कि किसी खुशी में जीने का मतलब ये नहीं है कि अपने आप में मस्त रहो, मगन रहो, समाज और मुआशरे की फिक्र ना करो। ये इफरात तफरीत के दोनों पहलू हैं, इन दोनों के दरमियान मियाना रवि इस्लाम मुझको और आपको सिखाता है और इस्लाम की ये तालीम है कि हम और आप, सही है कि अहले इल्म की तरफ से मुख्तलिफ कमेटियों की तरफ से, तंजीमों की तरफ से आपसे ईद की शॉपिंग के हवाले से अपील की गई थी कि एहतियात करें, लेकिन उसका मतलब ये नहीं था कि ईद को आप ना मनाएं, ईद के सिलसिले में एहतमाम ना करें, यह मतलब नहीं था उसका। उसका मतलब यह था कि आप इस मसले को समझें कि हमें यहां इस सूरत हाल में, लॉकडाउन की सूरत हाल में बैक वक्त दो चीजों को साथ लेकर चलना चाहिए और समझदार इंसान यह बड़ी आसानी से कर सकता है। वो क्या है? इस्लामी शरीयत ने ईद की मुनासिबत से जितने अहकाम मुझको और आपको दिए, इन तमाम अहकाम को हम और आप हस्बे इस्तेआत अदा करने की कोशिश करें, जितनी गुंजाइश मिलती है उतना हम जरूर एहतमाम करें, इसलिए कि इस्लामी शायर में से एक शायरा है, जितनी गुंजाइश निकलती है उतना एहतमाम करें, लेकिन वहीं इसका ख्याल रखें कि ऐसी चीजें जो ईद की खुशी के नाम पे हद से निकल जाए, लॉकडाउन की जो हुदूद और कवानीन मुतय्यन किए गए, सोशल डिस्टेंस के सिलसिले में जो बातें आपसे कही गई हैं, या फिर कौम मिल्लत की बदनामी का सबब बनने वाली जो हरकतें हो सकती हैं, ऐसी चीजों से परहेज करने के लिए कहा गया। यह नहीं होना चाहिए कि ईद की खुशी के नाम पर हम इन हुदूद को पामाल करें, और यह भी नहीं होना चाहिए कि इन मुश्किलात, मसाइब या पाबंदियों के नाम पर ईद को ईद के तौर पर न मनाया जाए, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। आप समझदार लोग हैं, इन दोनों बातों के दरमियान जो मियाना रवि होती है इसके फर्क को आप अच्छी तरीके से समझते हैं। यही सबसे पहली बात आप हजरात और ख्वातीन के सामने रखनी है कि मुश्किल है, मुसीबत है, जो कुछ है, जैसे हमने कहा, अपने आप को उन हुदूद का पाबंद रखिए जो हुदूद आप इस वक्त समाज में अपने ऊपर महसूस कर रहे हैं,
और दूसरी तरफ जरूरतमंदों के काम आइए, लेकिन ये सब करने के साथ अल्लाह ने आपको जो इस्तेआत दी है उसके मुताबिक जो आपके पास मैसर है अच्छा पहनिए, अच्छा खाइए, और हो सके तो अच्छा पहनाइए, अच्छा खिलाइए। ये इस्लामी शरीयत के शाइर में से है, इसका एहतमाम मेरी और आपकी जिंदगी में होना चाहिए। हाजिन गिरामी, ये पहली बात है जो मुझे आप हजरात और खवातीन के सामने जिक्र करनी है। दूसरी बात जो मुझे आपके सामने जिक्र करनी है वो ये कि सदक़े फितर का मसला कैसे होगा। बहुत सारे हजरात एक मसला ये पूछ रहे हैं कि सदक़े फितर कैसे अदा किया जाए, क्या इन हालात में अदा करना चाहिए कि नहीं अदा करना चाहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह रिवायत है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदक़तुल फितर। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, अन्हुमा फरमाते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने सदक़े फितर को फर्ज करार दिया है हर मुसलमान पर, मर्द हो के औरत हो, आजाद हो के गुलाम हो, छोटा हो के बड़ा हो, हर मुसलमान पर। और अगर तफसील में जाकर मसले के तौर पे कहें तो रोजा रखता हो के ना रखता हो, बीमार था रोजा नहीं रख सका या उम्र दराज था रोजा नहीं रख सका, हर मुसलमान की तरफ से सदक़े फितर अदा किया जाना चाहिए। और हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु के फतवे के मुताबिक मां के पेट में जो बच्चा हमल की शक्ल में है उसके सरपरस्त को चाहिए कि उसका भी अगर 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 निकाल देता है सदक़े फितर तो यह बेहतर है। यह हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु का फतवा भी है। तो यह सदक़े फितर अदा होना चाहिए, चाहे आप जैसे भी रमजान गुजारे हो, लेकिन आपको अपने तरफ से हर मुसलमान की तरफ से सदक़े फितर अदा होना चाहिए, पहली बात। दूसरी बात यह कि अगर इस्तेआत ना हो, यह बहुत ही अहम सवाल है जो मुकर्रर आ रहा है, अगर इस्तेआत ना हो। देखिए सदक़े फितर एक सा अनाज है। एक सा अनाज कितना होता है? सा नापने का आला है। अब उसमें जो चीज नापी जाती है उसको जब आप तोल में लाते हैं तो वजन घटता बढ़ता है। आप खजूर तोलेंगे वहीं आप चावल तोलेंगे, खजूर नापेंगे चावल नापेंगे और फिर उन दोनों को ले जाकर तोलेंगे तो एक ही सा खजूर और एक ही सा चावल का वजन एक जैसा नहीं होगा। इसीलिए आप देखेंगे अहले इल्म के जो फतावा है उसमें आपको वजन में थोड़ा बहुत फर्क नजर आएगा, 2 किलो 400 ग्राम से लेकर तकरीबन 2.5 किलो के आसपास तक घटता बढ़ता वजन अहले इल्म ने बताया है। इसीलिए बाद अहले इल्म ने पूरी तरह से उसको मुकम्मल करके 3 किलो तक का जाबिता बता दिया कि 2.5 किलो से 3 किलो तक आदमी कुछ भी अनाज अल्लाह ताला की राह में सदक़े फितर की शक्ल में दे सकता है। अगर कोई आदमी इतना अनाज भी देने की इस्तेआत नहीं रखता है तो क्या उसको सदक़े फितर देना होगा? बाज़ अहले इल्म ने यह कहा कि वह ऐसा कर सकता है कि जरूरतमंद की तरह खुद ले ले फिर दूसरे किसी मिस्कीन को दे दे, ये बाज़ अहले इल्म ने कहा है। वहीं बाज़ अहले इल्म ने कहा है ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, कोई इतना मजबूर हो जाए कि वह एक सा अनाज भी फराहम नहीं कर सकता, ऐसे आदमी पर से सदक़े फितर साकित हो जाता है। यह बाज़ अहले इल्म ने आयत ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा कि अल्लाह ताला उतने ही का मुकल्लफ करता है जितनी उसके पास इस्तेआत है, ये कहा है। इस गुफ्तगू की रोशनी में ये बात हम और आपको समझने की है वो ये कि सदक़े फितर जरूरी है, फर्ज करार दिया गया, हर मुसलमान को अदा करना चाहिए। लॉकडाउन की वजह से कारोबार नहीं चल रहा है, आमदनी नहीं हो रही है या कोई और मकसद पूरा नहीं हो रहा है तो इसकी वजह से यह साकित नहीं होता, इल्ला ही के आप इतने मजबूर हो जाएं, जैसे मैंने अभी तफसील आपके सामने रखी कि एक सा अनाज भी ना दे सके। तो जैसे मैंने कहा बाज़ अहले इल्म ने उस हालत में भी कहा है कि आप दूसरों से ले लें, लेने के बाद अपनी तरफ से किसी और को दे दे, यहां तक बाज़ अहले इल्म ने ताकीद की है। तो इस तफसील की रोशनी में सदक़े फितर अदा करने की हम और आपको कोशिश करनी चाहिए। इस सदक़े फितर का प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह मकसद बताया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुहरतुन लिस्साइमी मिन अर्रफस व तुअमतुन लिलमसाकीन। यह सदक़े फितर रोजेदार को के जो रोजों में कमी हुई है, जो रोजों में उसकी तरफ से अगर कोई गुनाह की बात हुई है तो ये उसका कफारा बना दिया जाता है, ये उसको पाक कर देता है, रोजों की सफाई है, धुलाई है,
तो दूसरी तरफ ईद के दिन मिस्कीनों को खाना मैसर आना चाहिए, ईद के दिन कोई भूखा नहीं रहना चाहिए, हर गरीब हर मिस्कीन को उस दिन पेट भरने के लिए उसके घर में अनाज मैसर होना चाहिए। यह इस्लामी शरीयत का मकसद है। इस सिलसिले में यह मसला भी आपके सामने रख दें, अहले इल्म ने हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा के अमल की रोशनी में, जो सही सनद से हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर से मरवी है, यह जवाज फराहम किया है कि एक या दो दिन पहले भी दिया जा सकता है। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और रिवायत हजरत अबू हुरैरा की आयतुल कुर्सी से मुतालिक एक रिवायत है, जिसमें इबलीस सदके फितर से 3 रातों तक चोरी करता रहा, हजरत अबू हुरैरा उसको पकड़ते रहे, गिरफ्तार करते रहे। उस हदीस की रोशनी में अहले इल्म ने यह कहा है कि अगर इज्तिमाई तौर पर इकट्ठा करके लोगों में तकसीम करना मकसूद है, उसके लिए अगर आप एहतियाती तौर पर चंद दिन पहले भी अगर ले लेते हैं तो यह जायज है, इकट्ठा करने के बाद आप उसे तकसीम कर सकते हैं। आप अगर ऐसा भी करना चाहते हैं, आप जा रहते हैं कोई मिस्कीन फकीर आपके ताल्लुक में नहीं, करीब नहीं है, और लॉकडाउन में आप कहीं निकलकर बाहर जा नहीं सकते, पहुंचा नहीं सकते, तो ऐसी सूरत में आप अपने सदके फितर का पैसा किसी जिम्मेदार आदमी को, जिम्मेदार इदारे को देकर कह सकते हैं कि मेरे सदके फितर से अनाज खरीद कर लोगों के अंदर, मुस्तहिकीन के अंदर तकसीम कर दिया जाए। यह हुए सदके फितर से मुतालिक। अगला मसला आता है ईद के दिन का और ईद के दिन के मसाइल का। ईद के दिन हम और आप बुनियादी तौर पे यह मसला याद रखें कि जो सारे अहकाम इस्लामी शरीयत ने ईद उल फितर से मुतालिक दिए हैं, उन सारे आदाब और अहकाम पर हमको अमल करना है। वो क्या क्या अहकाम है? ईद का चांद देखने का एहतमाम करें, महीने का जैसे इख्तिताम हो चाहे चांद देखकर या 30 दिन मुकम्मल करके, जैसे ही महीने का इख्तिताम हो तकबीरात का एहतमाम हम करें खूब, जहां हम हैं वहां तकबीरात का खूब एहतमाम करें। यह एक ऐसी सुन्नत है जो हमारे माशरे के अंदर तकरीबन छूट गई है कि ईदगाह जाते वक्त सिर्फ तकबीरात कहते हैं, उससे पहले तकबीरात का हमारे पास तसव्वुर नहीं। ईद का चांद देखने के बाद से कसरत से तकबीरात हम और आपको कहने चाहिए। दूसरी बात आपको यह याद रखें, ईद की रात यानी ईद से पहले वाली रात कुछ लोग लैलतुल जाइजा के नाम से कि इनाम की रात है, खास तौर पे इबादत करते हैं, कियाम करते हैं, दुआ करते हैं, ऐसी कोई चीज प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है। ऐसी कोई बात, ऐसा कोई मसला साबित नहीं कि खुसूसी तौर पे उस दिन किसी दुआ का, किसी नमाज का, किसी इज्तिमा का, किसी मजलिस का एहतमाम किया जाए, इसका कोई सबूत नहीं है। ईद की सुबह तुलू हो तो हसब मामूल आप नमाज फजर बाद जमात अपने अपने घरों ही में अदा करने के साथ साथ आप तकबीरात का एहतमाम भी करें, आप अपने नहाने धोने गुस्ल का एहतमाम करें, आप ईद की नमाज से पहले पहले सदके फितर अदा करके फारिग हो जाएं, आप ईद के दिन, ईद उल फितर के दिन खास तौर पे इस सुन्नत को भी जिंदा करें। मयसर है तो खजूर पहले खा लें नमाज से पहले। आप अल्लाह ताला ने अगर आपको अच्छे का नए कपड़े दिए, नया कपड़ा पहने, और अगर नया कपड़ा मयसर नहीं तो जो आपके पास मयसर है उनमें से बेहतर कपड़ा पहने। और ये बात खास तौर पे कि अब की बार चूंकि घरों में ईद हो रही है बहुत सारे लोगों की, बल्कि तकरीबन लोगों की, तो ये कभी इम्कान है कि यह सारी सुन्नतें लोग जाये कर देंगे। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें ईद को ईद के तौर पर पूरे एहतमाम के साथ मनाना चाहिए। गुस्ल भी वक्त से पहले करें, तैयार भी रहें, आप सारी सुन्नतों पे अमल करें, तकबीरात कहते रहें। और इस सिलसिले में वो ख्वातीन जो माहाना मजबूरी की वजह से नमाज नहीं पढ़ सकती, उनको भी अपनी तैयारी मुकम्मल करनी चाहिए, यह सोचकर कि ईदगाह तो जाना नहीं है। हम और आप अपने अपने घरों के औरतों को तवज्जो दिलाएं कि ऐसा न करें, बल्कि वो भी तैयार हों कि ये मुसलमानों की ईद है, हम और आपको इस सिलसिले में एहतमाम करना चाहिए। जहां तक ईद की नमाज का मसला है, हम आपके सामने ये मसला रखना चाहते हैं कि जैसे आप जानते हैं लॉकडाउन की वजह से ईदगाह में नमाज का कोई इम्कान नजर नहीं आता। अलबत्ता 5 वक्ता नमाजों के लिए और नमाज तरावी के लिए हुकूमत ने यह इजाजत दी थी कि हम में से कुछ लोग यानी 5 लोग लगभग मस्जिदों के अंदर रह सकते हैं, वो इबादत कर सकते हैं। हम ये बात कहना चाहेंगे कि जिन लोगों को मस्जिदों में रहने की इजाजत मिली है या जमात ने तय करके जिन लोगों को मस्जिद में रहने के लिए कहा है, उन लोगों को मस्जिदों के अंदर ही सही, मस्जिदों के अंदर ही सही नमाज का और खुतबे का मुकम्मल वैसे ही एहतमाम करना चाहिए जैसे
आम दिनों के अंदर ईदगाहों के अंदर हम और आप एहतमाम करते हैं, ताकि इस्लामी शायर का मुजाहरा जहां तक हमसे हो सके हम करें। इस सिलसिले में यह भी ना हो कि एक तरफ कुछ लोग कोशिश करें कि नहीं मस्जिद में ज्यादा तादाद इकट्ठा हो जाए, या ऐसी भी कोशिश ना करें जो नए मसाइल पैदा करने का सबब बने। और यह भी नहीं होना चाहिए कि लोग इम्कान रखते हुए भी ईद की नमाज का, खुतबे का और हस्बे मामूल ईद का जैसा एहतमाम मस्जिद में हो सकता था वो करने से भी बाज आ जाए, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। एक बात तो ये रही, ये बात कि इनके अलावा, मस्जिदों के अलावा जो लोग अपने अपने घरों पे पढ़ते हैं उन्हें क्या करना चाहिए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी सही बुखारी के अंदर ये बाब बांधा है, यानी ये फतवा इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने दिया है। अहादीस और आसार की रोशनी में खुलासा ये पेश फरमाया कि बाब इदा फातहुल ईद, कि बाब इस मसले के बयान में कि जब किसी आदमी की ईद की नमाज छूट जाए, जैसे मस्जिदों में नमाज हो रही है जैसे मैंने अभी आपके सामने कहा, और हम वहां नमाज नहीं पढ़ पा रहे या उसके साथ शामिल नहीं हो पा रहे, तो हमें क्या करना चाहिए। का युसल्ली रकअतैन, दो रकात नमाज पढ़ेगा। व कदालिक निसा, ऐसे ही औरतें भी। व मन काना फिल बुयूत, जो घरों में रह जाए माजूर होने की वजह से। व अहलिल कुरा, जो करियों में रहते हैं जहां ईद की नमाज कायम नहीं की जाती, करिए में ना अगर ईद की नमाज नहीं हो रही है, आदमी एक घर दो घर कहीं है ईद की नमाज नहीं हो रही, इनको भी अपने घर के अंदर दो रकात नमाज पढ़नी चाहिए। लिकौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हादा ईदुना अहलिल इस्लाम, इसलिए कि नबी अलैहिस्सलाम ने कहा है कि ये हम अहले इस्लाम की ईद है। इसके मुताबिक हमें अपने अपने घरों में दो रकात नमाज, ईद की नमाज, ईद की नमाज के तरीके के मुताबिक पढ़ लेनी चाहिए, सिवाय उन औरतों के जो माहाना मजबूरी में, जो माहवारी में हैं, उनकी अपनी मजबूरी में हैं, वो जैसे मैंने कहा बाकी सारी चीजों का एहतमाम करेंगे, अलबत्ता जब घर में नमाज हो रही हो तो वह नमाज उनके साथ नहीं पढ़ेंगी। बाकी सारे मामलात में वो घर वालों के साथ खुशी में, दीगर सुन्नतों में, तकबीर में, तस्बीह में, जो हो, जो कुछ दूसरे ईद से मुताल्लिक मामलात हैं उनके अंदर घर वालों के साथ बराबर शरीक रहेंगे। नमाज ईद का तरीका क्या होना चाहिए? जैसे बाजमात नमाज आप अपने घरों के अंदर पढ़ रहे हैं वैसे ही आप बाजमात नमाज पढ़िए, लेकिन तरीका यह कि दो रकात नमाज आप पढ़ें, आप दो रकात नमाज पढ़ें और दो रकात नमाज इस तरह के तकबीर तहरीमा के 12 जायद तकबीरात के साथ पढ़ें, 12 जायद तकबीरात के साथ। पहली रकात में तकबीर तहरीमा के बाद 7 जायद तकबीरात कहेंगे और फिर उसके बाद में आप सूरह फातिहा और कोई एक सूरत जम्मे सूरा करने के बाद आप पहली रकात मुकम्मल करेंगे। फिर जब दूसरी रकात के लिए खड़े होते हैं तो फिर 5 तकबीरात आप कहेंगे और तकबीरात 5 मुकम्मल होने के बाद फिर सूरह फातिहा और उसके साथ कोई एक सूरत मिला लेंगे जिसको जम्मे सूरा कहते हैं, सूरत जम करना मिला लेना, सूरत मिलाकर पढ़ने के बाद दूसरी रकात मुकम्मल करेंगे। इस तरह आप अपनी नमाज को मुकम्मल करेंगे। नमाज इसी तरीके पे पढ़ी जानी चाहिए। इसकी दलील हजरत अनस इब्ने मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत से बाज़ अहले इल्म ने दी है कि उनकी नमाज जाविया, मिस्र के बाहर, शहर से बाहर एक करिए में वो थे, वहां उनके उनको नमाज, वो ईदगाह तक पहुंचकर नमाज ना पढ़ सके, तो उन्होंने अपने गुलाम को हुक्म दिया कि घर वालों को नमाज वैसे ही पढ़ाए जैसे मिस्र में इमाम ने नमाज पढ़ाई है। तो इसी तरीके से नमाज जो है पढ़नी चाहिए। हम और आपको चाहिए कि अपने घरों में हम इसी तरीके से नमाज पढ़ें। नमाज के बाद हम और आपकी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम और आप लोगों के अंदर सदका तो खैरात करने का एहतमाम करें, लोगों के अंदर सदका तो खैरात करने का एहतमाम करें। और नमाज से मुताल्लिक ये मसला भी जिक्र कर दूं, बहुत सारे लोग अपनी अपनी तरफ से अलग अलग किस्म के मसाइल बयान कर रहे हैं अवामुन नास में। एक तरफ अहले इल्म के दरमियान इन मसाइल की तफसीलात में इख्तिलाफ हो रहा है कि इस ईद के मौके पर नमाज कैसी होनी चाहिए, किस हुक्म पे अमल होना चाहिए, किस पे नहीं। मैं इस मसले की बात नहीं कर रहा हूं। इस सिलसिले में मैंने इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की जो राय थी, जो तरजीह थी, वो आपके सामने रख दी। लेकिन इससे हटकर अगर हम और आप देखते हैं तो अवामुन्नास के अंदर बहुत सारी बातें हैं। लोग अपनी तरफ से, कोई कह रहा है इस साल हम ईद ही नहीं मनाएंगे, कोई कह रहा है कि नहीं हम लोग अब की बार ईद मनाएंगे, लेकिन ऐसे कि हम जो है कहीं अपने तरफ से ग्रुप इकट्ठा कर लेंगे कम्युनिटी लेवल पर, या सोसाइटियां जो बनी हो सोसाइटियों के अंदर ऐसे हम एहतमाम करेंगे। याद रखें
कि आप जहां तक हो सके, अगर इम्कान निकलता है तो इज्तिमा का इम्कान आपके पास शरई तौर पर भी कानूनी तौर पर भी गुंजाइश हो तो ठीक है, वरना फिर जैसी तफसील हमने आपके सामने रखी उसकी रोशनी में नमाज ईद को अंजाम देने की कोशिश करें। हाजीने गिरामी, नमाज ईद के इस मसले के अलावा हम और आपको ईद के दिन के जो दीगर मसाइल होते हैं, जिनमें से बाज सुन्नतें हैं और बाज हमारे और आपके समाज के मुआशरे के तकाजे होते हैं, जिनको हम शरई मसला नहीं समझते, शरीयत इस्लामिया उनमें से जिनकी भी इजाजत देती, उन सारी चीजों का एहतमाम होना चाहिए। ऐसा ना हो कि हम और आप शरीयत इस्लामिया पर अमल करने से चूक जाएं, या ऐसा भी ना हो कि शरीयत पे अमल करने के नाम पे नए मसाइल पैदा करने वाले हो जाएं। मिलने मिलाने का मसला है, आप जानते हैं हुकूमत ने जितनी छूट दी है उस छूट के अंदर आप अगर मिल सकते हैं जैसे मिल सकते हैं मिलिए, वरना अल्लाह ताला ने ये आसानियां भी रखी हैं मोबाइल की शक्ल में, वीडियो कॉलिंग की शक्ल में, अपने महरम रिश्तेदारों से बात करने, देखने, उनसे ईद मुबारक वगैरह का तबादला करने की छूट है। तो इस पर भी हम और आप इक्तिफा कर सकते हैं, हम और आपको इस पर बस करना चाहिए। हाजीने गिरामी, मैं अपनी गुफ्तगू को मजीद ज्यादा तूल देना नहीं चाहता, बस बुनियादी पैगाम यह देना चाहता था कि ईद के दिन के जो अहकाम और मसाइल पहले से हम जानते हैं, उन मसाइल में से जिन मसाइल पर अमल करना इस लॉकडाउन की सूरत में मुमकिन है, हम और आप उस पर अमल करें और उसी की रोशनी में अपनी इस अजीम इबादत को, अल्लाह के शाइर में से इस अजीम शईरा को अंजाम देने की कोशिश करें। मेरी अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम और आपको इस ईद की खुशियां भी भरपूर नसीब फरमाएं। अल्लाह तबारक व तआला जितने भी लोग परेशान हैं उनकी परेशानियों में अल्लाह ताला खुशी का ये झोंका ईद की शक्ल में हर घर में अल्लाह ताला ईद की खुशियां दाखिल फरमाएं, सबको खुशी नसीब फरमाएं। अल्लाह तबारक व तआला कि ये जो सुन्नत है कि मुश्किल औकात के बाद अल्लाह ताला खुशी के ये झोंके भी हमें अता करते हैं ताकि हम शुक्रगुजार रहें, और दूसरी तरफ खुशियों के बाद मुसीबतें भी लाते हैं ताकि हम और आप सरकश ना हो जाएं। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला की इन हिकमतों को समझकर हम और आपको अपनी जिंदगी में हर दोनों किस्म के मामला से सबक लेने की तौफीक अता फरमाए। माह रमजान में मैं और आपने जो भी इबादतें की और बाकी जो भी करने वाले एक दो दिन के अंदर, अल्लाह ताला इन इबादतों को कबूल फरमाए। इस महीने की हर छोटी बड़ी नेकी जो हमने की है, अल्लाह ताला उसे अपने फजल व करम से कबूल फरमाए। मुझे और आप सभी हजरात को अल्लाह ताला जहन्नम से आजादी नसीब फरमाए, हम सबको जन्नत नसीब फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, अल्लाह ताला जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आलम इस्लाम में और हमारे अपने मुल्क में मुसलमानों के सर पर जो खतरात मंडला रहे हैं, अल्लाह ताला उन खतरात का खातिमा फरमाए, मुसलमानों को दीन की तरफ लौटने की तौफीक नसीब फरमाए, पूरी दुनिया के इंसानों को अल्लाह ताला हिदायत और तौफीक नसीब फरमाए, अल्लाह ताला उनको दीन समझने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हम और आपको कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने वाला मुसलमान बनाए। आमीन व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।